हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू सरकारी नौकरी वाले बाबा। आई एम धनंजय। एनबीएस जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट आरओ और जेएनवी कैडर का रिजल्ट आप सभी का रिलीज हो चुका है। ऐसे में आप सभी स्टूडेंट्स अब टाइपिंग टेस्ट की डेट का वेट कर रहे हैं, साथ ही टाइपिंग टेस्ट के लिए किस तरीके से आपको प्रिपेयर करना है। और एनबीएस हर बार जब आपका टाइपिंग टेस्ट होता है तो एक मॉक टेस्ट लिंक आप सभी को प्रोवाइड कराती है, जिससे आपको ये पता चल सके कि एग्जाम में आपका टाइपिंग किस तरीके से होगी, आपका कंप्यूटर स्क्रीन पे होगी या आपका पेपर में आपको सीट जो है वो आपको दी जाएगी। तो इन सारे क्वेश्चन का जवाब आज मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। ध्यान से इस वीडियो को पूरा देखेगा, बाकी चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, आगे आपको और भी अपडेट्स यहाँ पर आपको मिलती रहेंगी। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन जरूर करें, लिंक आपको टेलीग्राम ग्रुप में ही आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अब यहाँ पे बात करते हैं भाई रिजल्ट की। तो सबसे पहले जो आपका आरओ कैडर में टोटल 49 स्टूडेंट्स आपके सिलेक्ट किए गए हैं और 3600 कैंडिडेट्स जो है वो आपके जेएनवी कैडर में सिलेक्ट किए गए हैं। अब ओवरऑल 5 टाइम कैंडिडेट्स वैकेंसी के यहाँ पर सिलेक्ट किए गए हैं। अब यहाँ पे सबसे पहली चीज मैं आपको बता दूं कि जितने भी कैंडिडेट जिन्होंने फॉर्म भरा था, आपको हो सकता है फॉर्म में जो मीडियम है कि किस टाइपिंग में किस उसमें आपको टाइपिंग करनी होगी, इंग्लिश या हिंदी में, अगर भर दिया होगा तो उसी में आपको टाइपिंग देनी होगी, चेंज आपका नहीं होगा। अगर आपने अभी तक नहीं भरा है या एप्लीकेशन फॉर्म में नहीं मांगा गया था तो उसके लिए आपको अलग से एक लिंक जो है वो आपका ओपन होगा। जैसे ही ओपन होगा वो मैं आपको बता दूंगा, वहां से आपको चूज करना होगा अपना मीडियम। फिर उसके बाद फाइनली आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो आपका कंडक्ट कराया जाएगा। और टाइपिंग टेस्ट की अगर हम बात करें तो ओवरऑल अभी आपका जून लास्ट चल रहा है, तो मे बी ये जो टाइपिंग टेस्ट है ये आपका अगस्त लास्ट तक आपका कंडक्ट कराया जाएगा, क्योंकि ओवरऑल 1.5 से 2 महीने एनबीएस आपको देता है टाइपिंग टेस्ट की प्रिपरेशन के लिए। ऐसे में जितने भी स्टूडेंट जिन्होंने टाइपिंग स्टार्ट नहीं करी है अभी से कर ले। मिनिमम आपकी जो टाइपिंग है वो आपका 45 वर्ड पर मिनट आपके घर में होनी ही होनी चाहिए, क्योंकि जिस टाइम आप एग्जाम में टाइपिंग करते हो उस टाइम आपके ऊपर प्रेशर रहता है और कहीं ना कहीं आप कई सारे वर्ड गलत कर जाते हो। अब यहाँ पे एक चीज मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो लास्ट ईयर की मैंने अभी टाइपिंग टेस्ट का सीट खोली हुई है रिजल्ट की, उसमें साफ साफ मुझे ये दिख रहा है कि टाइपिंग टेस्ट में बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो फेल हुए हैं। इवन अगर मैं देख रहा हूँ तो 60% कैंडिडेट्स टाइपिंग टेस्ट में आपके फेल हुए हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सबसे बड़ा मैटर करता है कि भाई ग्रॉस स्पीड और नेट स्पीड में, मान लीजिए ये थोड़ा सा मैं आपको समझा दूं, आप सभी में से कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनकी ग्रॉस स्पीड तो अच्छी है लेकिन एक्यूरेसी उनकी कम है और नेट स्पीड उनकी कम हो जाती है। तो ओवरऑल यहाँ पे आपकी जो नेट स्पीड है वही काउंट होगी। ग्रॉस में आपकी चाहे जितनी हो, लेकिन नेट में आपकी अगर 30 वर्ड पर मिनट के ऊपर है तो ही आपके जो टाइपिंग टेस्ट है उसके लिए आप क्वालिफाई होगे। अब इनमें से कई सारे ऐसे स्टूडेंट कहते हैं कि स्पीच तो लिमिटेड होती है, कई बार वर्ड्स भी आपके कम होते हैं, तो किस तरीके से आगे करें। तो होता क्या है कि जब आपकी स्पीच कंप्लीट हो जाती है, अगर आपके पास टाइम है तो आप उस स्पीच को दोबारा से रिपीट कर सकते हो, जिससे आपकी जो ओवरऑल जो स्पीड है वो कहीं ना कहीं नेट स्पीड भी आपकी 30 वर्ड पर मिनट के ऊपर आएगी और ओवरऑल एक्यूरेसी भी जो है वो कहीं ना कहीं आपकी अच्छी रहेगी। तो आप टाइपिंग टेस्ट में कर सकते हैं। बाकी इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है। बाकी एक चीज आप ध्यान रखें कि यहाँ पे आपको फोकस करना है नेट स्पीड पे और ज्यादा से ज्यादा आपको एक्यूरेसी अपनी अच्छी रखनी है, क्योंकि यहाँ पर जिस हिसाब से लिस्ट है, अगर आपको ये लिस्ट देखनी है ग्रॉस स्पीड और नेट स्पीड वाली, तो वो मैं टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा, वहां से जाके आप इस लिस्ट को देख सकते हैं। बाकी इसके अलावा कोई भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी ज्वाइनिंग प्रोसीजर मेडिकल के लिए आप फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हर एक अपडेट यहाँ पर आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी।